दोस्तों, अक्सर हम सबको पता है कि ज्वालामुखी के लावा का रंग लाल होता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसा ज्वालामुखी भी है जिसका रंग लाल ना होकर नीला है। दोस्तों, ये ज्वालामुखी इंडोनेशिया में स्थित कावाई जैन नाम का है और ये दुनिया का इकलौता ऐसा ज्वालामुखी है जिसका रंग नीला है। रात के समय इस ज्वालामुखी के ऊपर नीले रंग का अद्भुत प्रकाश चमकता रहता है। वैज्ञानिकों का कहना है कि इस नीले रंग का कारण इसके भीतर मौजूद सल्फ्यूरिक गैस है, जो हर समय लावा के साथ जलती रहती है। क्या आपने कभी नीले ज्वालामुखी के बारे में सुना है? कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा और ऐसे अमेजिंग टॉपिक पाने के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक।